वोट के लिए आएंगे मिस्टर सोहन सर और मिस्टर मुरारी सर आएंगे, सर को सम्मान करेंगे माले के साथ, ट्रॉफी के साथ, चिप के साथ। उनके सम्मान के लिए जोरदार तालियां होनी चाहिए। आप है ना इसको इससे रुक जाता है, जैसे ये वीडियो चालू हो गए तालियां चाहिए मेरे दोस्त, तालियां बजती रहेंगे। हमारे बीच हमारे डायरेक्टर सर आएंगे, जरूर आएंगे, सबका सम्मान करेंगे। प्लीज वोट पैसा मिलेगा। यहाँ सामने फोटो खींचते थे ना, फोटो साथ में ये नीचे वाला भी फोटो की बात करेंगे। अपने जगह में ही रहेंगे, फोटो आप सभी को मिल जाएगा। जितने के बाद फोटो निकालना देंगे, अपने जगह पे ही रहेंगे। तो सर सम्मान करने के लिए ट्रॉफी के साथ सम्मान किया जाएगा। और पीछे चले जाएंगे, एक एक करके आगे बढ़ते जाएंगे। एक एक का फोटो वीडियो ले लो, फिर स्टॉप सबसे करो। पहले हमारे आगे आएंगे, सबसे पहले हमारे बीच में देख पा रहे हो मेरे दोस्त, ये वो लीडर है, ये जवान लीडर है जो पहले आर्मी मैन थे, आज हमारे साथ बिजनेस पार्टनर हैं और बहुत ही अच्छा इनकम है। तो जोरदार तालियां होनी चाहिए सर के लिए, जोरदार। तालियां रुकनी नहीं चाहिए मेरे दोस्त, तालियां जितने भी फोटो के साथ सम्मानित हो रहा है। आपको भी अगर करवाना है मेरे दोस्त, आप ही इस रैंक तक पहुंचे। जोरदार ताली होनी चाहिए मध्य प्रदेश के शाबाश लीडर का। आप देख पा रहे होंगे ये मध्य प्रदेश की आन बान शान है। बहुत ही कम समय में लाखों का इनकम किए हैं। तो आज इनकी इनकम की बात करूं तो 7 लाख से अधिक इनकी इनकम है। तालियां रुकनी नहीं चाहिए मेरे दोस्त, बस्ती लेनी चाहिए अगर आपकी भी प्लेटिनियम अचीवर के साथ, चिप के साथ और गुलदस्ते के भी साथ स्वागत होना चाहिए हमारे देश करण मीना के साथ। सरकार बहुत जोरदार तालियां होनी चाहिए।
मैम भी मैडम भी आई हुई हैं, उनको भी बुलाना चाहेंगे, उनका भी सम्मान होना चाहिए। तो प्लीज वेलकम मैम, जरूर स्टेज पे आएंगे, प्लीज वेलकम। दो माला लेके आ जाओ, दो। और हमारी बीच में हमारी सोनिया दीदी बनी है, उनको सम्मान करने के लिए तो जोरदार ताली होनी चाहिए मैम के लिए, जोरदार। ये डबल डायमंड है। कोई भी इनके शादी में नहीं जा पाए तो मेरे दोस्त, आज हम सब लोग इनके शादी का मजा ले रहे हैं। तो जोरदार तालियां होने के लिए सर के लिए। हाथ लगाओ, हाथ लगाओ, हाथ लगाओ। देख रहे होंगे इंडस्ट्री ट्रॉफी के साथ सर का सम्मान हो रहा है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत अच्छा फील हो रहा है सर, थैंक यू सर। थैंक यू। आप देख पा रहे होंगे कि हमारे मैम को बहुत ही अच्छा लग रहा है, क्योंकि हर एक व्यक्ति को